आसाम काछार जिले में पुलिस 21,600 बोतल कप सिरप जबत कर अनुमानिक मूल्य प्राय 2.16 कोटी हेब। घटना दुई जन व्यक्ति को गिरफ्त कर जबत होता कप सिरप गुड़िक बेआईन मादक द्रव्य थिबा संदेह कर पुलिस एक गोदाम ए बटल गुड़िक जबत कर अभियुक्त को जेरा कर पुलिस एने अधिक तदंत जारी रखी। आसाम काछार जिले में पुलिस 21,600 बोतल कप सिरप जबत कर अनुमानिक मूल्य प्राय 2.16 कोटी हेब। घटना दुई जन व्यक्ति को गिरफ्त कर जबत होता कप सिरप गुड़िक बेआईन मादक द्रव्य थिबा संदेह कर पुलिस एक गोदाम ए बटल गुड़िक जबत कर अभियुक्त को जेरा कर पुलिस एने अधिक तदंत जारी रखी। आसाम काछार जिले में पुलिस 21,600 बोतल कप सिरप जबत कर अनुमानिक मूल्य प्राय 2.16 कोटी हेब। घटना दुई जन व्यक्ति को गिरफ्त कर जबत होता कप सिरप गुड़िक बेआईन मादक द्रव्य थिबा संदेह कर पुलिस एक गोदाम ए बटल गुड़िक जबत कर अभियुक्त को जेरा कर पुलिस एने अधिक तदंत जारी रखी।